बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। 12 न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। कोटली लोहारा में आज सुबह होने वाली बारिश ने हर तरफ जल थल कर दिया। पानी लोगों के घरों में दाखिल, लाखों का कीमती सामान तबाह बर्बाद। कोटली लोहारा में आज सुबह होने वाली बारिश ने हर तरफ जल थल कर दिया। बरसाती नालों के बर वक्त सफाई न होने की वजह से पानी लोगों के घरों के साथ साथ कोटली लोहारा THQ लेवल अस्पताल में भी घंटों घंटों पानी दाखिल। मरीजों को आमदोरफ्त के लिए मुश्किलात का सामना। घरों में पानी दाखिल होने से लाखों का कीमती सामान तबाह बर्बाद हो गया। इलाका मकीन सरापा एहतजाज। अहले इलाका का कहना है कि सीवरेज का पानी घरों में दाखिल होने से बीमारियां फैलने का खदशा है। हम आला काम से गुजारिश करते हैं कि हमारे इलाके के लोगों की फरियाद को सुना जाए और सीवरेज का प्रोग्राम दिया जाए।